So hello guys, welcome to my another video and welcome to my YouTube channel. This is Friday Vlog. Hope you guys are absolutely fine and well. So guys, मैं जो आज एक चीज़ बनाने वाला हूँ वो आप थंबनेल में आप देख ही पा रहे होगे कि कौन सा थंबनेल स्पाइडी भैया आज बनाने वाला है कौन से वीडियो के ऊपर। तो वो वीडियो है, मैं आप लोग को पता है कि मेरे पास NS200 है और मैं उससे राइड भी करता हूँ, छोटा मोटा राइड आपने देखा भी पहले बार माइलेज टेस्ट या कुछ ज़्यादा वीडियो 2-3-4 वीडियो। तो मैं बता देना चाहता हूँ कि आज वो होगा कि मेरे NS200 का पिछले और सामने का और पिछले का टायर चेंज होगा। क्योंकि मेरा टायर बहुत दिन के पहले चेंज किया था तो 40,000 से ऊपर चला गया था टायर और मैं वैसे ही करता रहा। पर यहाँ पर इस साइड 2 जगह पर मतलब 3 या 4 जगह पर बैंड हुआ रही। तो बैंड को मैंने ठीक किया और 600 रुपीज़ पड़ा। अब मान सकते हो भाई इस लॉकडाउन कोविड के चक्कर में 600 रुपीज़ बियर करना मतलब बहुत। तो वो पड़ा 600 और वही रूम लेके मैं जा रहा हूँ कोलकाता टायर में। तो कोलकाता टायर में जाऊँगा और वहाँ पर जाकर देखेंगे कौन सा टायर अवेलेबल है। भैया ने बोला कि बहुत सारा अवेलेबल है और रिजनेबल रेट में कर देगा, मतलब अच्छी डील में कर देगा। मगर तो देखना पड़ेगा। और गाइस किसी ने चैनल को मेरा सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और मेरा इंस्टाग्राम आई डी ऊपर आ रहा है यहाँ पर जो ride_with_Friday_ है। और इस गाड़ी को हम बोलते हैं छोटा चीता बोलते हैं इस गाड़ी को। तो बहुत पुराना गाड़ी है, 2000 आई थिंक 12 या 13 का मॉडल है आई थिंक। और अभी भी एक बार भी इंजन का काम भी नहीं हुआ और यहाँ पर दिखा रहा है 20,318 पर भी गाड़ी चल चुका है और 50,000 से ऊपर भी चल गया गाड़ी। तो अभी तक वही प्रॉब्लम नहीं है, एक बार बैटरी चेंज कर दिया तो पूरा नया। तो चलो आज जाके नया टायर डलवाएंगे और वहाँ पर आपको वीडियो का मज़ा देंगे। तो चलो 2 वीडियो मैं बनाया, 2 वीडियो ख़त्म, 2 वीडियो का टाइम बर्बाद हुआ मेरा क्योंकि मेरा माइक पूरा डैमेज ख़त्म। इस माइक का मोटो ब्लॉगिंग नहीं होगा, मेरे को दूसरा परचेज करना पड़ेगा। इस बार जो मैं माइक लूँगा अच्छा क्वालिटी का लूँगा। तो चलो देखते हैं। थोड़ा बारिश की बूंद भी गिर रही है, थोड़ा। तो सर्दी के मौसम में बारिश तो जाओ सबसे सत्यानाश। गाड़ी को भी सर्विसिंग देना पड़ेगा और बहुत काम का है। जब यही गाड़ी काम आता है लास्ट तक तो मस्त चलता है। चलो मेरे पास अब थोड़ा दूर है, नहीं थोड़ा दूर नहीं, सामने ही आ गया। अब ये रहा लेफ्ट में खुला है। आज फोन तो किए थे, हाँ खुला तो है। तो चलो जाते और यहाँ पर जाके टायर डलवाते हैं। ये है जो टायर का दुकान। चलो बात करते, चलो वीडियो तो वहाँ पर जाके मिलते हैं जब प्रोसेसिंग जब टायर लगाते हैं वहाँ पर जाके बात करते हैं एक बार फिर। चलो वीडियो का बंद करते हैं। तो गाइस फाइनली ये वाला सेक्शन टायर मैंने यूज़ किया जो है 140/60 और MP रेडियल टायर है पूरा अपोलो का।
নেবে না নাকি? हाँ वीडियो बैल लगे ना সহ্যই করতে পারলাম না, ছিটেই দিল। सो फाइनली गाइस ये रहा मेरा अपोलो अल्फा H1 का टायर जो 140 सेक्शन है। और ये मैंने चेंज किया है, ये जो सामने वाला जो टायर है, ये सामने जो मेरा टायर है ये है C8 जूम का, ये 100/80 R17। और पीछे का जो टायर 140/80 R17 अपोलो। तो गाड़ी थोड़ा गंदा ही थी कि बारिश हुआ था तो इसी के कारण लेट्स सी कैसा रिव्यू आता है, मतलब कंप्यूज करके। वेट भी बहुत अच्छा है इसका, रेडियल टायर है पूरा। तो ये रहा बिल। और ये अपोलो, ये जो आप देख पा रहे हैं यहाँ पर अपोलो 140/60 R17 अल्फ़ा TL टायर है। इसका प्राइस पड़ा मेरे को 3350। और ये नीचे का जो है वो C8 जूम 100/80/17 जूम का, वो पड़ा 1750 रुपीज़। तो ऑल टोटल 5100 पड़ा। तो अगर आपको टायर चाहिए, मतलब कलकत्ता से हो या बारासात से हो, तो कलकत्ता टायर में जाके आप ले सकते हो, नहीं वो अच्छे प्राइस में कर देगा। सो चलो यूज़ करके देखते हैं कि कितना अच्छा क्वालिटी दिया या मेरे को बना दिया बेवकूफ़। तो चलो, और गाइस किसी ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और मेरा इंस्टाग्राम ID इस ऊपर में आ रहा होगा जो ride_with_spidey_ तो वहाँ पर जाके मेरे को फॉलो कर सकते हो, मेरे को मैसेज करके बोल सकते हो कि आपको भी लेना है। अगर NS 200 में तो आप ले सकते हो। आई थिंक ये टायर पोर्टेबल है, इसके प्राइस के रेंज को 5100 पड़ा मेरे को। दो टायर, मतलब पीछे का टायर अपोलो जो 140 है और सामने 100 C8 जूम का है। तो अपोलो को 3350 पड़ा और C8 जूम का 1750 रुपये। तो अगर इस वीडियो आपको अच्छा लगा है तो गाइस एक लाइक ठोको, कमेंट करो और बेल बटन को दबाना मत भूलना और सब्सक्राइब करना, सब्सक्राइब बटन प्लीज़। सो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए थैंक यू एंड पूरा वीडियो देखना गाइस। और क्या मैं क्या बताऊँ, थैंक्स फॉर सपोर्टिंग मी सो मच गाइस। एंड चलो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अभी के लिए यहाँ पर ही वीडियो एंड करता हूँ। तो अभी के लिए बाय बाय एंड stay safe and wear masks, use sanitizer because it's COVID. So sorry, COVID plus Omicron. So bye bye guys and stay tuned with my next YouTube video. Bye bye.